हम मात्र 10 बकरी पाल के आज 5 एकड़ के किसान से भी ज्यादा मुनाफा कमा रहे हैं। कैसे कमा रहे हैं हम वीडियो में तुम्हें पूरा बता रहे हैं। आज सबसे पहले जो हमारे लगा नस्ल है बरबरी, इतनी शानदार है कि चाहे तुम बड़ी नस्ल की एक बकरी पाल लो चाहे 3 पाल लो, लगभग 100 खर्च आउट है इनमें। दूसरे नंबर जब बहुत सस्ती आओ तो 10 से 15 के बीच में तुम्हें अच्छी से अच्छी बरबरी बकरी मिल जाए। और तीसरे नंबर जब बहुत प्रोडक्शन दे, साल में 2 दार भी आओ तो 2 बच्चा दे, तो साल में 4 बच्चा दे, तुम्हें 1 के 4 हो जाए तुम्हारे एक साथ। और सबसे बड़ी बात देखो बीमारी नहीं आती। हम गए हमें 1.5 साल होगा पालत पालत, दवाई पे हमारा 1 रुपया खर्च नहीं भाई को। इम्यून सिस्टम बहुत तगड़ा होता है, बीमारी नहीं आती। और कैसे भी वातावरण में रह ले तुम क्या उसे हो पाल सकता आराम से। तो हम कहे को मतलब जो है तो बरबरी पालो तो मन भली हल्की है लेकिन इतनी शानदार है कि हम कह जाए तुम्हें घाट नहीं दे, प्रॉफिट ही देखें जाए तुम्हारे लाने। और बकरी पालन की पूरी जानकारी चाहे तो हमें अब से फॉलो कर लो, कि हम तुम्हारे डेली बहुत अच्छी वीडियो बनाओ देगी।